गुड मॉर्निंग फ्रेंड्स। उम्मीद करता हूँ खुदा ताला के फजलो करम से खुश खुरम होंगे और मेरी खुदा ताला से दुआ है कि आप हमेशा खुश खुरम रहें। दोस्तों, आज हम खांसी के मतलब जानेंगे कि खांसी किस वजूहात की बिना पर होती है। खांसी बज़ाते खुद कोई बीमारी नहीं, ये कोई मर्ज़ नहीं, बल्कि दूसरी इमराज की ये अलामत है। एक मसलन नज़ला, ज़ुकाम और नमूनिया वगैरह में ये खांसी हो जाती है। खांसी को इंग्लिश में या मेडिकल की ज़बान में कफ बोलते हैं। होम्योपैथिक की बहुत ही मुजर्रब इसके लिए मेडिसिन है। पहले नंबर पे आती है एकोनाइट 200। सर्द खुश्क हवा लगने से खुश्क खांसी का पैदा होना, जबकि खांसी के साथ बुखार, प्यास, बेचैनी वगैरह खांसी के शुरू में बहुत मुफीद होती है। एकोनाइट 200 दिन में 3 से 4 मरतबा इस्तेमाल करें। बेलाडोना 200, इस दवा की खांसी भी खुश्क खांसी के साथ एकोनाइट किसी बेचैनी नहीं होती, लेकिन ये दवा मोटे ताज़े बच्चों और हटे कटे अशखास की दुआ है। धड़कनदार दर्द, ऐसे सार में दर्द होगी जैसे नब्ज़ें चलती हों और खांसते वक्त चेहरा सुर्ख हो जाता हो, तो ऐसी हालत में बेलाडोना 200 इस्तेमाल करें। फास्फोरस 200, इसकी खांसी भी खुश्क होगी, बोलने से खांसी बढ़ती है। सर्द हवा में खांसी ज़्यादा, छाती के ऊपर के हिस्से में खिंचाव और बोझ, खांसी के साथ खून आए। बेलाडोना के बाद अगर छाती का बोझ, गुफ्तगू से ज़्यादती हो अलामत में, और फास्फोरस इसके लिए इस्तेमाल करें। फास्फोरस 200 दिन में 3 से 4 मरतबा। र्यूमैक्स भी खुश्क खांसी के लिए बहुत ही अच्छी मेडिसिन है। खुश्क खांसी जो सर्द हवा से बढ़े, मरीज़ मुंह और सर को ढांप कर लेटा हुआ हो ताकि गर्म हवा रहे, जिससे उसकी तबीयत बेहतर रहे, तो इसके लिए र्यूमैक्स बहुत बेहतर होगी। ब्रायोनिया भी खुश्क खांसी के लिए बहुत अच्छी मेडिसिन होती है। खांसते खांसते पेशेंट छाती को थाम कर खांसी करता है। खुश्क खांसी, प्यास ज़्यादा, कब्ज़, मरीज़ चिड़चिड़ा होता है। ब्रायोनिया का स्पाइजेलिया, खुश्क खांसी, सांस आरे की माने सांस की आवाज़ और मरीज़ असफंज में से सांस लेता महसूस होता हो, तो उसके लिए स्पाइजेलिया। हायोसेमस 200, खुश्क खांसी रात को वाक़ होती है, लेटने से बढ़ जाती है, उठकर बैठना पड़ता है। जब पेशेंट बैठता है तो उसकी खांसी ठीक हो जाती है। इसाबी खांसी होती है जिनका तल्लुक रात के वक्त लेटने से होते हैं। स्टीरियाई खांसी, हायोसेमस इसके लिए बहुत ही इफेक्टिव मेडिसिन होगी। फेरमफास, बच्चों की खुश्क खांसी के लिए फेरमफास 200 या 6x भी इस्तेमाल करवाई जा सकती है। सल्फर हटने वाली खुश्क खांसी, हाथ और पाँव में जलन, खांसी हटने का नाम ही नहीं लेती। दुबले पतले कंधे आगे को झुकाकर चलने वाले अफराद के लिए सल्फर 200। लेक्सिस 200, खुश्क खांसी जो हंजरा पर दबाव पड़ने से नींद के बाद बढ़ जाए, तो लेक्सिस 200। कास्टिकम 200, खुश्क खांसी जो ठंडा पानी पीने से रुक जाए, खांसने से हर बार पेशाब खता हो जाए, खांसी करते करते मरीज़ का पेशाब निकल जाए, तो ऐसी हालत में कास्टिकम 200 इस्तेमाल करनी चाहिए। इग्नेशिया, खुश्क खांसी, जितना ज़्यादा खांसो उतनी ज़्यादा खांसने की हाजत बढ़ती जाएगी। स्टेरे मरीज़ रंजो गम की अलामत के असरात होते हैं, तो ऐसी हालत में इग्नेशिया 200। बच्चों की खांसी, खुश्क खांसी में कैमोमिला 200। नींद में भी खांसता रहता, जागता नहीं, चिड़चिड़ापन मजाज के बच्चे हर वक्त उठाए रहने से ही चुप रहते हैं, तो कैमोमिला उनकी मेडिसिन बनेगी। कमज़ोर अफराद, खुश्क खांसी जो जिस्मानी रतूबत के काफ़ी मिकदार में ज़ाय हो जाने से पैदा हो जाए, तो उनके लिए चाइना 200 दवाई होगी। साइना 200, किरमों वाले बच्चे जिनके पेट में कीड़े हों, उनकी खांसी हो, तो उसके लिए साइना 200। हर वक्त नाक खुजलाते रहते हों, पेशाब सफ़ेद दूधिया हो। नक्स व ओमिका 200, खांसी सुबह के वक्त ज़्यादा, खांसी के मिक्सचर इस्तेमाल करने के बाद कब्ज़, चिड़चिड़ेपन मजाज, मरीज़ तंबाकू नोशी की सुबह की खांसी, नक्स वामिका बहुत ही इफेक्टिव मेडिसिन हो। मर्क्यूरस साल, खांसने से तमाम मरीज़
के तमाम जिस्म में पसीना पसीने हो जाए, सांस बदबूदार, तो ऐसी हालत में मरक साल 200। काली काब खुश्क खांसी जो 3 बजे सुबह शुरू हो तो उसके लिए काली काब इस्तेमाल करें। मैग्नीशियम फास्ट खुश्क खांसी तशन्नजी यानी कि दौरों की शक्ल में, पेशेंट आधा मिनट 1 मिनट के लिए खांसता ही चलता जाए, उसके लिए मैग्नीशियम फास्ट। आर्सन के मलमू खुश्क खांसी आधी रात के वक्त मरीज़ लेट नहीं सकता, उठकर बैठना पड़ता है, बेचैनी, सर्दी से तकलीफ ज़्यादा, झागदार बलगम हो तो आर्सेनिकम एल्बम। आम रोज़मर्रा इस्तेमाल होने वाली और तर खांसी के लिए ये दुआएं हैं। एपिकाक 200 छाती में बलगम आवाज़ पैदा करे, खांसने वक्त मतली, जी खराब हो तो उसके लिए एपिकाक 200 होगी। एंटीमोनियम टार्ट छाती में बलगम बहुत ज़्यादा खरखर करे यानी कि छाती से आवाज़ आए मगर खारिज कुछ ना हो, और एपिकाक की अलामत ख़ास तौर पर छाती में बलगम का बहुत आहिस्ता पैदा होना मगर खारिज ना होना वगैरह मिलती हैं। ख़ास फ़र्क यह है कि एपिकाक मर्ज़ की इब्तदा में खरखराहट के लिए इस्तेमाल होती है, एंटीमोनियम मरीज़ की इंतहा में यानी एपिकाक का बच्चा ब्रोंकाइटिस या नमूनिया में मुब्तला होता है, कुफ्ते हयात जवाब दे जाती है, मरीज़ के फेफड़ों में बलगम फंस चुकी होती है और निकालने के लिए बहुत जोर लगाना पड़ता है, तो ऐसी हालत में एंटीमोनियम टार्ट इस्तेमाल होगी। सैंगोनेरिया 200 नमूनिया और ब्रोंकाइटिस के बाद रह जाने वाली खुश्क व तर खांसी के लिए बेहतरीन दुआ है। सिल मुकम्मल तौर पर कायम हो जाने से कबल इसका इस्तेमाल। मोटी अलामत सांस का बदबूदार होना, चेहरे पर सुर्खी और गले का खुश्क होना सैंगोनेरिया की ख़ास अलामत है। काली बाइक्रोम खांसी में गाढ़ा लेसदार बलगम अमूमन जर्द रंग का होता है, जो मुश्किल से ही थूका जाता है। जब पेशेंट बलगम को थूकता है तो एक लेसदार तार बन जाती है मुंह से ज़मीन तक, तो काली बाइक्रोम 200 सुबह दोपहर शाम इस्तेमाल करें। डलका मारा 200 मरतूब मौसम में भीग जाने के बाद बलगमी खांसी, काफ़ी मिकदार में बलगम निकलना, छाती पर बोझ महसूस होता हो तो डलका मारा 200 मेडिसिन होगी। हैपर सल्फर 200 अगर रात के वक्त हाथ भी बिस्तर से बाहर निकल जाए तो खांसी शुरू हो जाती है, यानी जिस्म के किसी हिस्से को भी सर्दी लग जाए तो सर्दी बहुत महसूस होती है तो हैपर सल्फर 200 मेडिसिन बनेगी। स्टेनम सब्ज रंग का काफ़ी मिकदार में बलगम खारिज हो जिसका जायका मीठा हो, खांसने में से छाती में बहुत कमज़ोरी महसूस होती हो तो ऐसे मरीज़ के लिए स्टेनम में 200। गॉड ब्लेस टू हर।